रुको रुको ज़रा, ये है प्लेट खाली गारंटी वाली सब्जी। बस तो शुरू करते हैं। तेल के अंदर राई डाल दिया, थोड़ा सा जीरा डाल दिया, हल्की सी हरी मिर्च बारीक कटी डाल दी, आलू बड़े बड़े कटिंग हुए डाल दिए, नमक, हल्दी, मिर्च। होगी सब्जी रेडी। नहीं, हुई नहीं है, अभी होनी बाकी है। अब सब्जी को नज़र ना लगे तो ढक दिया, फिर ढक्कन निकाल दिया, थोड़ा सा टमाटर डाल दिया, बहुत सारा धनिया डाल दिया। अब हमने सर्विंग बाउल में निकाल लिया, सब्जी रेडी।